कालू गोरी सेठ का सेब का एक पेड़ था। गोरी सेब पाक गए हैं। मुझे डर है कि कहीं कोई चोर हमारे सेब ना चोरी कर ले। कालू, हम ऐसा करते हैं कि अपने सेबों की रखवाली के लिए किसी पक्षी को रख लेते हैं जो दिन रात हमारे सेब के पेड़ की रखवाली करेगा। कौवा और कवि बैठे बातें कर रहे थे कि वहाँ एक उल्लू आ जाता है साहिब, कई दिनों से भूखा हूँ, मुझे खाने को एक सेब दे दो। उल्लू, अगर तुम हमारे सेब के पेड़ की रखवाली करोगे तो हर रोज तुम्हें एक सेब खाने को मिला करेगा। मैं तो घर से काम देखने निकला था, अगर आप मुझे इस काम पर रख ले तो बड़ी कृपया होगी आपकी। मगर याद रखना, कोई कितना भी भूखा हो, तुमने उसे सेब नहीं देना, फिर ही हम तुम्हें एक सेब रोज का दिया करेंगे। फिर उल्लू कौवे और कवि के पास काम पर लग जाता है। कौवा और कवि आराम से अपने घर में सोते, वो पके हुए सेब खाते और हर रोज का एक सेब उल्लू को देते थे। कालू जी, अब सेब थोड़े कम लग रहे हैं। ऐसा तो ना हो कि ये उल्लू एक सेब हमसे ले जाए और दूसरा छोरी से खा जाए। मैं आज से हर रोज अपने पेड़ के सेब गिन लिया करूंगा। फिर कालू कौवा सेब गिनने लगता है। 1 2 3। कालू कौवा सेब गिन लेता है गोरी और कालू घर चले जाते हैं और उल्लू अपने काम पर आकर बैठ जाता है। पापा, मुझे बहुत भूख लगी हुई है बेटी, क्या करूं? जंगल में तो सूखा चल रहा है, एक दाना भी नहीं मिला आज। ठीक है पापा, मैं आज फिर पानी पीकर ही सो जाऊंगी। एक पिता अपने बच्चे को भूखा कैसे देख सकता था। पापा चिड़ा फिर से हिम्मत के साथ घर से निकलता है। चिड़ा उड़ते उड़ते कौवे के सेब के पेड़ के पास पहुंच जाता है। ये सेब तो पके हुए हैं, अगर मैं एक सेब ले जाऊं तो मेरी बेटी पेट भरकर सेब खा लेगी। चिड़ा ऐसा सोचकर उल्लू के पास जाता है। उल्लू भैया, मेरी बेटी बहुत भूखी है, मेरी बेटी भूख से मर जाएगी, मुझे एक सेब दे दो। चिड़ा भाई, मैं यहाँ नौकर हूँ और ये सेब का पेड़ कालू कौवे का है, मैं तुम्हें सेब नहीं दे सकता। चिड़ा बेचारा निराश होकर वापस जाने ही वाला था। अगर आज एक सेब मैं चिड़ा को दे भी दो तो कौवों को कौन सा मालूम होगा। रुको रुको चिड़ा, लो तुम ये ले जाओ और अपनी बेटी का पेट भरो। चिड़ा बहुत खुश होता है और उल्लू से वो आम लेकर अपने घर चला जाता है। गोरी और कालू भी अपने सेब के पेड़ के पास आ जाते हैं। कालू कौवा आते ही एक बार अपने सेब गिनता है। कम है, एक सेब कम है गोरी, वही हुआ जिसका मुझे डर था। ये उल्लू हमारे सेब चुरा रहा है। नहीं नहीं साहिब, मैं चोर नहीं हूँ। तो फिर बताओ, सेब कहाँ गया? अगर तुमने चोरी नहीं की तो एक सेब कैसे कम हो गया पेड़ से? साहिब, एक चिड़ा बहुत मजबूर था, उसकी बेटी भूखी थी, इसलिए मैंने उसे एक सेब दे दिया। मोटी चोंच वाले उल्लू, तुम्हें इसकी सजा मिलेगी। चोरी चिढ़ा ने नहीं बल्कि तुमने की है। मालकिन, माफ कर दे, मैं दोबारा ऐसा नहीं करूंगा। माफी फिर ही मिलेगी अगर तुम किसी तरह उस चिढ़ा को दोबारा यहाँ बुलाओ और उसे रंगे हाथों पकड़वाओ। उल्लू मजबूर था, इसलिए दूसरे दिन उल्लू जा रहा था कि रास्ते में उसे चिढ़ा मिल जाता है। चिढ़ा चिढ़ा मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें आज फिर एक सेब दूंगा। उल्लू भैया, आप बहुत अच्छे हैं। चिढ़ा उल्लू के साथ जाता है। इस पेड़ से आप जितने चाहो सेब तोड़ सकते हो। कुछ सोचे बिना चिड़ा पेड़ से एक सेब तोड़ लेता है। ऊपर से ही कौवे आ जाती है। तो आज चोर पकड़ा ही गया। अब सारी उम्र तू हमारे खेत में काम करेगा, ऐसे तो नहीं जाने देंगे हम तुझे। चिड़ा रोने लग जाता है। कृपया करें कौवे और कवि, मैंने उल्लू से पूछकर सेब लिए हैं। उल्लू ने मुझे आवाज दी थी। हाँ उल्लू, सच सच बताओ, क्या बात है? उल्लू चुप रहता है। वह अपने जान बचाने के लिए चिड़ा को फंसा देता है। इसका मतलब चिढ़ा तुम ही चोर हो। कालू, इसे रस्सी से बांध लो। कालू कौवा चिड़ा को रस्सी से बांध लेता है। मुझे जाने दे, मेरी बेटी घर मेरा इंतजार करे होगी। शाम होगी मगर पापा अभी तक नहीं आए। अब तक पापा हर रोज आ जाते हैं। गुड़िया अपने पापा को देखने के लिए अपने घर के बाहर जाकर बैठ जाती है। उल्लू वापस अपने घर जा रहा था। बेचारी यहाँ बैठी अपने पापा का इंतजार कर रही है और उधर कौवों ने इसके पापा को बांधा हुआ है। जाते जाते उल्लू गुड़िया से कहता है, तुम्हारी माँ कौवों के सेब के पेड़ के पास है, वहां जाओ। गुड़िया उल्लू की बात सुनकर जल्दी से उड़ती है। वह देखती है कालू और गोरी का बेटा पानी में गिर चुका था।
अरे ये तो बहुत छोटा बच्चा है, ये खेलते हुए पानी में गिर गया। चिड़ा की बेटी उसे बड़ी आराम से पानी से निकलती है। चिड़िया बहन, तुम तो बहुत अच्छी हो, मेरी इतनी मदद की। कोई बात नहीं कौवे, अब मैं जाती हूँ, कुछ कौवे ने मेरे पापा को पकड़ रखा है। क्या चलो मैं देखता हूँ किसने तुम्हारे पिता को पकड़ लिया है। वो दोनों उस तरफ निकलते हैं। अरे बेटा, तुम यह क्यों आए? पापा और मामा, आप चिड़ा अंकल को छोड़ दे। इनकी बेटी ने मेरी जान बचाई है। अगर ये नहीं होती तो मैं पानी में डूब जाता। ये सुनकर कालू चिड़ा को खोल देता है। हमें माफ कर दो चिढ़ा भाई, तुम्हारी बेटी इतनी अच्छी है तो तुम भी बहुत अच्छा होगे। तुम मेरे पेड़ से जितना चाहो उतना सेब तोड़कर ले जाया करना, और आज से हम कोई गलत काम नहीं करेंगे। फिर वे दोनों अपनी गलती की माफी मांगते हैं और खुशी खुशी रहने लग जाते हैं। प्यारे दोस्तों, हमें कभी भी किसी के साथ गलत नहीं करना चाहिए, क्योंकि गलत काम का फल हमेशा गलत ही होता है। इसलिए हमेशा अच्छे काम ही करें। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू।